हेलो। हाँ भाई, फोन उठा। क्या? फोन उठा। फोन उठा? हाँ, फोन उठा, बात करनी है। किससे बात करनी है? अभी ये नहीं बता सकता किससे बात करनी है, क्यों बात करनी है। जब तक फोन नहीं उठेगा बात नहीं बताऊंगा मैं। फोन उठा पहले। उठा तो लिया फोन। हाँ तो बात सुन, बात सुन। बोल। घूर क्यों रहा था कल? किसको घूर? क्या हो गया भाई? किससे मुझे बात क्यों करनी घूर है? रहा था कल? घूर क्यों रहा था कल? अबे तेरे को बात किससे करनी है? किसको फोन मिला दिया? तूने घूरा नहीं मेरे को कल? मैंने नहीं घूरा भाई। तू नहीं था कल? कल तू नहीं घूर रहा था मुझे? मैं नहीं घूर रहा था भाई। अरे यार, आई एम सॉरी यार। वो असल में सबने आजकल मास्क लगाए हुए हैं ना, तो मैं गया था किसी दुकान पे तो मुझे घूरा है किसी ने। मुझे लगा शायद तूने